टेन दूगा धब्बों की और भाग ये बढ़िया है ये थोड़ा मतलब कुछ को ज्यादा ना करो धूप में टहलने ये तुम्हारे सामने नहीं टहलने है नहीं है राग हुआ फर्क ही नहीं पड़ रहा बता रहा हो ना वही नहीं है रोज मिलता है ना लोगों से जानता है कि ना वो घर आ सकते ना हम आज ही जब उस समय आज ही लगी जाती पर हर एक जानवर के तो एक आदमी है कर रहा है ऐसे आ जाती है पीछे का जस्ट मर रही है अभी और तेज हवा निकाल ले देखो कितनी तेज हुई किसी और खतरनाक जानवर हिरन की सारे हिरन की आदत तो घंटा तक नहीं पड़ता है हिरन खाने को नहीं की आवाज नहीं तेल की आवाज थोड़ा मतलब है डरता है तेल तो तेंदुआ किसी नहीं तेंदुआ मगरमच्छ पे मार मार डालता है इसके पास स्पीड होती है एक बार दौड़ो कर रहा है चल रुमाल ये दौड़ एक सेकंड से भी कम है वहां तक ये ऋषि 80 किलो भागा था इधर है का दो कहा ना गरीब से करना है तो बजा नहीं हो देगा वो तो कड़ा हो जानवर है अंडा खाना देना गर्दन में टनक मनक बजन तो पकड़ के झड़ फेंकते ही फिर बढ़ जाए ताकत हो सकती है कहा वही पसली चीता का वही है नहीं जाएगा घास डाला जो पेड़ करा दे आओ ले इधर का नहीं ना भैया छोटा है ये लांगी है तो आधा का मास के खाद वाले हैं नहीं खुला है नीचे डबल डबल जा मैंने कभी खाता बनत कयो ये मास ना तो दो गुटकुट क्या कहीं कटाता है क्या नहीं खतरिया मोछा हो जी शेर पे सवार हो गया जैसे रामा जी मानो निकाले गाले शेर पे सवार हो गया जैसे पीछे का रखे अंदर बहुत ही देखो हां देखा पीछे क्या कर रहा है पेड़ तो कितना खाली है सबसे तो ये क्या है खेलने के लिए क्या ये निकल जाएगा होता है चलें क्या पौधा ही निकल हाँ ये निकलिए पे हमने इतनी क्षमता होती कि ना हो लकड़िया तो चढ़ जाएंगे तो मास का आ गया ये फूले ना हो हेलो अरे आओ
कितनी देर से जहाँ दरियाई घोड़ा पता नहीं तुम कहाँ हो किसी से पूछे दरियाई घोड़ा कहाँ जहाँ हम छोड़ गए थे वहीं होना बताओ जहाँ अरे अजीब हो यार जहाँ हम छोड़ गए थे वहीं हो ये बताओ कहाँ पे हो जहाँ तुम छोड़ गए थे वहीं यहाँ से दिख रहा है यहाँ से इनके पास चल के देखो दो है जूम करो जूम करे रुको वीडियो में जूम करो स्टेटस लगाना बाबू ये पानी भी आराम आराम कर ले हो गया मम्मी हम चिड़ियाघर में इसमें चिड़ियाघर घर में आए आओ यार दीदी ठीक है वापस चला दिख रहा है दीवार में पूरी पप्पा शेर पापा शेरनी भी है हाँ और एक और चीज है हाँ नहीं दो शेर है और एक शेरनी पेड़ भी ऊपर एक शेर को ये लोग क्यों बाहर निकाले पिछली बार तो यहाँ खिलाओगे तो आज ही आजा मेरे पास आजा बच्चों का फोटो यहाँ पे आप पप्पी के साथ खड़े हो अच्छा आराम आओ क्या करेंगे देखो इधर क्या था हैं चलो रात हो रही है देखो बना कितनी अच्छी ये और नहीं आएगा माना हम देखना होगा भारी माहौल
कहाँ हो जाना। ठीक है हैं। बहुत बड़ी चीज है। चलो कछुआ है और ये नदी के ऊपर दे रहे प्रभु, ये जाल खुलवा दो तुम आ जाए। चलो